लवे दोस्तों, आज आपको दिखाते हैं पोर्तुगल के ट्रैक्टर। देखो यहाँ पे किस तरह के ट्रैक्टर मिलते हैं। और ये है भाई सबसे बड़ा और सबसे तकड़ा ट्रैक्टर। पता नहीं कितने उस पावर का है, बट बहुत ज़बरदस्त है। ये छोटे ट्रैक्टर भी हैं भाई। अब ये वाइट में आ गए हैं। ये अपने इंडिया में भी मिलता है, दिखाते हैं आपको। जॉन डियर का ट्रैक्टर देखो भाई यहाँ का।